मंगलम गरुध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि गजाननं भूतगणाधिसेवितं कपितजम्बूफलचारिभक्षं उमासुतं गौरी शोक विनाशकारकम् ओम देवाय नमामि तम्। अंदर आइए, ओम अंदर आइए। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः। ओम वैष्णवे भवन्तु सुखिनः। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि सर्वदा सुखिनो भवेत। आइए, हाथ पकड़िए, हाथ पकड़िए, बैठिए बेड पर। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। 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 फिर लीजिए इसको ना सर, सूरज जिधर हो ना उधर पानी ऐसे गिरा करके बोले कि भगवान जिंदगी में हमको हमेशा सुख शांति रखिए और हमारे लिए एक अच्छा छत हमेशा मिलता है। किस तरह संत जहाँ दिखाई दे रहे हैं उनके सामने हाँ, भगवान हमेशा हमको एक अच्छा छत मिले, जिंदगी में कोई बाधा विघ्न न आवे, मन में कह करके गिरा दीजिए। हो गया ना? आलू लगाने से मिल जाएगा। आलू अच्छा हुआ। ये एल्युमिनियम है, रख सकता है। वो ऐसे जगह रखना कि कुछ इसमें रुक। इसका मतलब किचन में रखना है। रखिए ना। सुनिए, ये दो हो गया ना, एक और एक और एक और लाइए। इसमें बात कर देगा। इसमें ढक कर दीजिए। खराब स्टेन हो जाते हैं। ओम नमो सदा सर्वतो सुखो भवेत्। करोति लीजिए सर। तो यहाँ से ये यहाँ में रख दीजिए एक को। इस पलटे करें इसको। हाँ, पलट दीजिए ऐसे ना। हाँ। और दो तीन लगाइए, तीन लगाइए इसमें, तीन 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 लगाइए इसमें। हाँ हाँ बस नियम से जो है कि गुरु दक्षिणा हो गया मेरा। गुरु दक्षिणा अभी छोटा सा रहा है। अभी एक ही आएगा होगा बन में तब होगा हाँ। तो करा देने के लिए ना।